दोस्तों ये लड़का एक लड़की को प्रपोज करने जाता है, लेकिन लड़की इसको मना कर देती है और कहती है मैं तुम्हारा प्रपोजल तब एक्सेप्ट करूंगी जब तुम मेरे लिए एक ऐसा कार बनाओगे जो इस पूरे शहर में नहीं होगा। और कार की खासियत ये होगी कि कार लोहे की नहीं किसी और चीज का बना होना चाहिए। फिर ये लड़का एकदम चौंक जाता है और कहता है अब मैं किसका कार बनाऊंगा। फिर ये लड़का भागकर अपने घर जाता है और कार बनाना शुरू कर देता है। फिर इस लड़के को एक आइडिया आता है कि अब मैं अपनी गर्लफ्रेंड को लकड़ी का कार बना के दिखाऊंगा। और ऐसा कार बनाता है ये लड़का ना जिसे देखकर सब लोग चौंक जाते हैं। तो पहले तो ये कार का डिजाइन बनाता है और कार का सीट बनाता है। ये कार का एक एक चीज लकड़ी का बनाता है और उसके बाद एक ऐसा कार बना देता है ना जिसे देखकर सब लोग चौंक जाते हैं। तो चलिए देखते हैं, लेकिन ये सब देखने से पहले श्री राम जी मेरे वीडियो को जो भी लाइक करे उसे हमेशा खुश रखना। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद ये लड़का ऐसा कार बनाता है जो इस पूरे शहर में नहीं होता है और कार देखने में एकदम सुंदर लगता है।